हाय गाइज, वेलकम बैक टू एम्पलीफायर कनेक्शन। तो गाइज आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमिंग के बारे में कि भाई अपने एम्पलीफायर के अंदर जो हमिंग पैदा होती है वो क्यों होती है और उसको रिमूव कैसे करें। ठीक है, इतनी ज़्यादा मतलब लंबी वीडियो नहीं है, बट फिर भी मतलब इसके अंदर प्रॉपरली तरीके से तो मैं बता नहीं पाऊँगा क्योंकि हमिंग की बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, कोई एक प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यहाँ पे जो मेनली चीज़ होती है मैं सिर्फ और सिर्फ आपको बताऊँगा ब्लूटूथ के बारे में कि जो ब्लूटूथ के अंदर ब्लूटूथ यूज करते हैं हम, ब्लूटूथ यूज करने के बाद हमिंग आती है कई बार। जैसे कई बंदे बोर्ड लेते हैं, अगर खाली बोर्ड चलाते हैं सीधा प्रीएम्प से अटैच करके तो बढ़िया साउंड आती है, लेकिन ब्लूटूथ अटैच करते हैं तो उसके अंदर हमिंग होती है। तो गाइज ये जो हमिंग है ये बोर्ड की हमिंग नहीं होती है, ये हमिंग हमारी जो ब्लूटूथ है उसके अंदर होती है। ठीक है, तो इसको रिमूव कैसे करना है वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है गाइज, तो सबसे पहले कि जो हमारा ट्रांसफॉर्मर है, ट्रांसफॉर्मर से जैसे इसके अंदर 30 0 30 की ये पावर सप्लाई है और इधर एक 0 12 की है। ठीक है, तो बंदे क्या करते हैं कि पावर सप्लाई तो बना लेते हैं 0 12 की, लेकिन उसके अंदर जीनर विनर लगा के 5 वोल्ट भी निकाल लेते हैं इसके लिए। तो 5 वोल्ट से ज़्यादा की पावर इसके अंदर जानी नहीं चाहिए। दूसरी चीज़, रेगुलेटर लगा लेते हैं। देखो मैंने इसके अंदर लगाया 7805। ठीक है, तो रेगुलेटर लगाने के बाद यहाँ पे इसको अटैच कर देते हैं। ठीक है, और इसके अंदर पावर दे देते हैं। तो ऐसे काम नहीं चलता है, इससे आपकी जो बीटी है उसके अंदर हमिंग आएगी ही आएगी। तो इसको रिमूव करने के लिए आपको करना क्या है, जैसे आप इसका रेक्टिफायर बना के इसको कन्वर्ट करते हो तो ये मतलब प्रॉपर तरीके से डीसी में कन्वर्टर नहीं हो पाती है 7805 लगाने के बाद। ठीक है, तो आपको करना क्या है, जो 7805 की लैग है, आउटपुट वाली लैग है, देख सकते हो आप यहाँ पे ये आउटपुट वाली लैग है, तो इसके ऊपर एक डायोड अटैच करना है आपको। ठीक है, डायोड जो प्लस वाली लैग है ना, जहाँ से प्लस निकल के आएगी उधर आपको डायोड अटैच करना है। डायोड अटैच करने के बाद जो रहेगी अपनी, ठीक है, ये वाली देखो ये बीटी वायर है सप्लाई की। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये प्लस वाली वायर है जो मैंने यहाँ पे कनेक्ट की है। ठीक है, ना कि यहाँ पे डायरेक्ट। ठीक है, तो आपको जो डायोड है उसको कुछ इस तरीके से लगाना है। आप देख लो इसको, ये कैसे मैंने इसके ऊपर अटैच किया है। तो ऐसे अटैच करके डायोड लगा देना है, तो आपकी जो ब्लूटूथ की नॉइज़ है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और ब्लूटूथ में ही नॉइज़ नहीं रहेगी, तो आपके एम्पलीफायर में भी नॉइज़ नहीं आएगी। दूसरी चीज़ ये है कि ये तो हो गया एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जो आपकी 7805 की जो ये वाला हिस्सा है, ग्राउंड है ये। ठीक है, ये ग्राउंड होता है पूरा। तो इसको या तो आप किसी स्क्रू से बॉडी के साथ अटैच कर दो, या फिर इसके ऊपर कोई वायर लगा के आपको खाली जो ट्रांसफॉर्मर होता है अपना, या तो इस पे या फिर आपके एम्पलीफायर में दो हैं, मतलब कि बॉडी से ग्राउंडिंग मिलनी चाहिए इसको। कहने का मतलब ये है, वो आप किस तरीके से दोगे वो आप देख लो। ठीक है गाइज, तो ये थी कुछ हमिंग के बारे में छोटी मोटी सी बातें। दूसरी चीज़ होती है गाइज, मैंने पहले भी बताया कई बार इस चीज़ के बारे में कि जो हमारे कैपेसिटर होते हैं काफ़ी पुराने अगर एम्पलीफायर हैं तो उनको प्रॉपर तरीके से ग्राउंडिंग नहीं मिलती, या फिर जैसे अपनी वायर है तो वायर कई बार क्या होती है मतलब कैच करती हैं बाहर की जो फ्रीक्वेंसी जो होती हैं। तो कई बार ऐसे आप हाथ लेके जाओगे ना इनके पास तो भी मतलब आपको एक अजीब सी आवाज़ आने लगेगी इनके अंदर से। तो ऐसे करके भी ज़्यादा लंबी वायर इनके अंदर यूज ना करें। ज़्यादा लंबी वायर यूज करते हो तो भी इतनी हमिंग बनती है। ठीक है, तो तीसरी चीज़ ये है कि जो अपने टोन कंट्रोल होते हैं, जो पोटेंशियोमीटर बोलते हैं, इनसे भी हमिंग बन जाती है। कहीं ना कहीं इनकी जो वायर है या फिर आपका पोटेंशियोमीटर ही ख़राब है तो इनकी वजह से भी कई बार हमिंग बन जाती है एम्पलीफायर में। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। तो बात करते हैं अब कैपेसिटर की। तो कई बार क्या होता है कि कैपेसिटर हमारे काफ़ी पुराने हो जाते हैं, उनके अंदर जो लिक्विड वगैरह होता है वो भी ख़त्म हो जाता है, तो उसके कारण भी हमारे एम्पलीफायर में हमिंग बनने लगती है। प्रॉपर तरीके से हम जैसे अपने माइक्रोफैड होती है, जैसे 10,000 माइक्रोफैड इसके अंदर कैपेसिटर लगे हैं, तो कई बार क्या होता है कि अपना जो बोर्ड होता है उस पर हम ज़्यादा एम्पियर का ट्रांसफॉर्मर लगा देते हैं, लेकिन उसके लिए जो हमारे कैपेसिटर की माइक्रोफैड है वो कम होती है।
ठीक है। तो जिसके कारण वो उस एम्पलीफायर की जो वोल्ट होती है उसको प्रॉपर तरीके से फिल्टर नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इस कारण हमें जो अपने माइक्रोफैड रहती है कैपेसिटर की, उसको जितना हो सके ज़्यादा रखना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बात मैं माइक्रोफैड की कर रहा हूँ, वोल्ट की नहीं, ठीक है। वोल्ट आपको ट्रांसफॉर्मर की वोल्ट के अकॉर्डिंग ही लगानी है, ठीक है। तो जैसे ट्रांसफॉर्मर आपका 30-030 का है तो आपका लगभग 60 वोल्ट के आसपास या 50 वोल्ट के आसपास आपका कैपेसिटर होना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा वोल्ट लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होता। तो इस तरीके से आपको कैपेसिटर मैच करने होते हैं। तो गाइज ये थी कुछ बातें मोटी मोटी सी हमिंग के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना है। और तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।